हेलो जी, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आपका स्वागत है हमारे ब्लॉग में, छोटे से मिनी ब्लॉग में। तो आज हम जा चुके हैं उत्तराखंड में और दिखाते हैं आपको इधर का व्यू, बहुत मस्त वाला। पीछे चेक कर सकते, एकदम ठंडी ठंडी हवा चल रही है वादियों में। ऐसा व्यू हो रखा है एकदम, चेक कर सकते हो आप। ये है डुगड्डा पौड़ी का। You said you were